हेलो गाइस, आई होप यू ऑल विल बी फिट एंड फाइन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। वेलकम अगेन लिटरेरी वर्ड यूट्यूब चैनल। आई एम योर फ्रेंड, योर ब्रदर रियाज अली। आई हैव ब्रॉट फॉर यू अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ इंग्लिश ग्रामर, दैट इज सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। दिस टॉपिक मोस्टली फोकस्ड ऑन जॉब टेस्ट, एंट्री टेस्ट एंड अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस। बिफोर स्टार्टिंग आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट न्यू व्यूअर्स टू सब्सक्राइब माई चैनल। सो विदाउट डिले लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक। सो देर आर 20 रूल्स आई हैव डिस्कस्ड इन दिस वीडियो, इन दिस प्रेजेंटेशन। सो द नंबर वन रूल इज प्लूरल सब्जेक्ट टेक्स प्लूरल वर्ब and singular subjects take singular verb. This is a basic rule. Singular subject always take singular verb and plural subjects always take plural verbs. Here are some examples. A child is playing with dolls. A child is a singular verb, so it will take is singular verb. The children are playing with dolls. The children are plural subject, plural noun, so it will take plural verb are. He was waiting for us. He always takes singular verb was. They were waiting for us. They is a plural noun, pronoun, and it will take plural verb were. Here is rule number three. Two subjects connected with and take plural verbs. Two different subjects, जब and के साथ connected हो तो फिर हम plural verb use करते हैं. Here are some examples. Salman and Farman are waiting for you. Salman and Farman are two separate subjects, so therefore they will take or plural verb. He and his brother know me very well. He and his brother are two separate subjects connected by conjunction and it will take plural verb know. Teacher and students are playing. Teacher and students are two different subjects connected by and they will take plural verb or. Rule number four. Two subjects connected with and but denote one thing take singular verb. Two subjects और वो and के साथ connected हों मगर वो किसी एक चीज़ के लिए use हुए हों तो हम फिर singular verb ही use करते हैं. For example, bread and butter is a need of everyone. So here bread and butter basically are two words but they denote only one subject. Second example is horse and carriage is royal right. So here horse and carriage is a one thing, not a two different subjects. Rule number five. Two subjects followed by one definite article take singular verb. Jab do subjects hon और पहले के साथ यानी एक सब्जेक्ट के साथ कोई डेफिनेट आर्टिकल द यूज़ हुआ हो तो फिर हम सिंगुलर वर्ब यूज़ करते हैं. जैसे एग्जांपल, द मैनेजर एंड चेयरमैन ऑफ द कंपनी इज़ वेरी रूड. सो हेयर द मैनेजर एंड चेयरमैन आर नॉट टू डिफरेंट पर्सन्स बट इट ही इज़ ओनली वन पर्सन. द मैनेजर एंड चेयरमैन इज़ वन पर्सन. सो देयरफॉर वी विल यूज़ ओनली सिंगुलर वर्ब इज़. The principal and chairman is present now. First subject principal के साथ हमने definite article the use किया है मगर जो second subject chairman है उसके साथ हमने article the use नहीं किया. तो principal and chairman are not two different persons but he is only one person. Therefore we will use singular verb is. Rule number six. Two subjects followed by two indefinite articles separately take plural verb. So अगर दो subjects हों और दोनों के साथ अलग अलग definite article use हुआ हो तो फिर हम उनके साथ plural verb use करते हैं. For example, the chairman and the CEO are very rude. So in this sentence, the chairman and the CEO are two different person, not same person. So therefore we'll use plural verb or. The principal and the chairman are coming. So in this sentence, the principal and the chairman are two different persons.
इफ़ यू यूज टू डिफरेंट पर्सन विल यूज डिफरेंट सेपरेट आर्टिकल्स विद बोथ सब्जेक्ट्स. रूल नंबर 7, फॉलोइंग वर्ड्स ऑलवेज टेक प्लूरल वर्ब्स. स्पेक्टेकल्स, पजामास, सीजर्स, ग्लासेस, मीजल्स, पोलिस. सो दीज आर सम वर्ड्स, दीज आर सम नाउन्स दैट ऑलवेज टेक प्लूरल वर्ब्स. फॉर एग्जाम्पल, वेयर आर माई स्पेक्टेकल्स. We don't use where is my spectacles. Spectacles always used as a two things, but it is used as a one. My pajamas are too short. So we don't use my pajamas is too short, but rather we should use my pajamas are too short. This scissors are blunt. So this scissors always take plural verb are. Rule number 8. Following words always take singular verbs. Everyone, someone, each, nobody, something, this, that. For example, everyone is crying for justice. So everyone is indefinite pronoun. It will take singular verb is. Something is missing from my bag. Each takes his turn. Rule number 9. Following words always take plural verbs. Both, some, few, all, somebody, none, these, those. For example, both are busy at their work. Some are naughty students. Those were hard days. Rule number 10. Two subjects joined with or take singular verb. Do different subjects ho, magar or ke saath connected ho, to सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे. मॉम और डैड इज कॉलिंग मी. टीचर और स्टूडेंट इज गिल्टी. क्रिकेट और हॉकी इज हिज फेवरेट गेम. रूल नंबर 11. फॉर सेंटेंसेस यूजिंग ईदर और नीदर नॉर द वर्ब फॉलोज लास्ट सब्जेक्ट. इसमें आपने एक पॉइंट याद रखना है कि जब ईदर और नीदर नॉर ये कोरिलेटिव कंजक्शन यूज हुए हों तो फिर जो सब्जेक्ट अग्री करेगा जो वर्ब वो लास्ट सब्जेक्ट के साथ अग्री करेगा ना कि फर्स्ट सब्जेक्ट के साथ. फॉर एग्जांपल, ईदर टीचर आर द स्टूडेंट्स. अब यहाँ पे आप देखेंगे टीचर पहला सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर है. स्टूडेंट्स लास्ट सब्जेक्ट है मगर ये प्लूरल है, तो हमने आर यूज़ किया है क्योंकि जो लास्ट सब्जेक्ट होगा वर्ब उसके साथ अग्री करेगा. नीदर चिल्ड्रन नॉर देयर पेरेंट्स आर अवेयर ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस. तो ये याद रखना है कि ईदर आर नीदर नॉर में जो वर्ब अग्री करेगा वो लास्ट सब्जेक्ट के साथ करेगा. रूल नंबर 12. एब्स्ट्रैक्ट नाउंस एंड अनकाउंटेबल नाउंस टेक सिंगुलर वर्ब. जितने भी एब्स्ट्रैक्ट नाउंस हैं और अनकाउंटेबल नाउंस हैं वो उसके साथ हमेशा हम सिंगुलर वर्ब यूज़ करते हैं. जैसे ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी. राइस इज़ माई फेवरेट डिश. हिज सिंप्लिसिटी इज़ हिज ग्रेटनेस. रूल नंबर 13. A sentence used with one of, many a great deal of, a lot of take singular verbs. ये कुछ इस words हैं जो always take singular verb. For example, one of my friends is singing in this concert. अब आप देखेंगे friends वैसे plural subject है, plural noun है, फिर भी हम is use कर रहे हैं. हम is friends के साथ use नहीं कर रहे हैं but one of, यानी उन्हीं में से एक. सो दैट्स वाई वी यूज सिंगुलर वर्ब. मैनी अ मैन नोज हिम हेयर. अब ऐसे मैनी के साथ हम प्लूरल वर्ब यूज़ करते हैं मगर मैनी के बाद जब अ इनडेफिनेट आर्टिकल आ जाए तो फिर हम सिंगुलर वर्ब यूज़ करेंगे. मैनी अ मैन नोज हिम हेयर. अगर अ नहीं हो तो फिर हम मैनी मैन नो हिम, यानी फिर हम नोज नहीं बल्कि नो यूज़ करेंगे. A lot of disturbance is produced here. Disturbance abstract noun है. A lot of disturbance is produced here. तो a lot के साथ हम singular verb use करेंगे. Rule number 14. In using as well as, verb follows first of subject. अब देखें जो neither nor और either are था उसमें verb last subject के साथ agree कर रहा था, मगर इस रूल में एज वेल एज के साथ जो वर्ब होगा वो फर्स्ट सब्जेक्ट के साथ अग्री करेगा. फॉर एग्जांपल, टीचर एज वेल एज स्टूडेंट्स इज इंटेलिजेंट. अब हमने स्टूडेंट्स के साथ यानी लास्ट सब्जेक्ट के साथ अग्री नहीं करेगा वर्ब बल्कि फर्स्ट सब्जेक्ट जो टीचर है, और टीचर सिंगुलर है, इस वजह से हम इज यानी फर्स्ट सिंगुलर वर्ब यूज़ करेंगे. द एम्प्लॉइज एज वेल एज द सीईओ हैव इंटरेस्ट इन द प्रोजेक्ट सक्सेस.
यहाँ भी हम एम्प्लॉइज़ के साथ वर्ब, एम्प्लॉइज़ प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। रूल नंबर 15, सब्जेक्ट फॉलोड बाय अलॉन्ग विद, टुगेदर, बिसाइड, टेक्स्ट सिंगुलर वर्ब। फॉर एग्जाम्पल, टीचर अलॉन्ग विद दिस टीचर्स वर्क्स ऑन दिस प्रोजेक्ट। तो अलॉन्ग विद जो होगा सब्जेक्ट मेन टीचर है तो टीचर सिंगुलर है तो हम सब्जेक्ट भी सिंगुलर होगा, वर्ब भी सिंगुलर होगा। द CEO टुगेदर विद एम्प्लॉइज इज वेलफेयर टूवर्ड्स प्रोजेक्ट्स। तो CEO टुगेदर, इसी तरीके से कोई भी सब्जेक्ट के साथ टुगेदर अलॉन्ग विद होगा तो हम सब्जेक्ट वर्ब जो है वो सिंगुलर यूज़ करेंगे। रूल नंबर 16, अ सेंटेंस एक्सप्रेसिंग विश एंड डिज़ायर टेक्स प्लूरल वर्ब। इफ़ आई वर यू आई मस्ट हेल्प द पुअर, वुड दैट आई वर मिलेनियर। ये दो सेंटेंसेस एक्सप्रेस विश और डिज़ायर को शो कर रहे हैं तो इस वजह से हम वर यूज़ करेंगे ना कि वाज। रूल नंबर 17, कलेक्ट नाउंस टेक सिंगुलर वर्ब्स। जितने भी कलेक्ट नाउंस होते हैं वो सिंगुलर वर्ब लेते हैं, जैसे अ फ्लॉक ऑफ बर्ड्स इज फ्लाइंग ओवर हेयर, अ बंडल ऑफ स्टिक्स इज टू हैवी टू कैरी, द टीम इज प्लेइंग वेल। कुछ प्लूरल वर्ब्स होते हैं जो कुछ जो कलेक्ट नाउंस हैं जो प्लूरल वर्ब भी देते हैं, जैसे द पुलिस है तो पुलिस इज नहीं बल्कि द पुलिस आर होता है, मगर यहाँ पे इस तरह के जो कलेक्ट नाउंस होंगे वो सिंगुलर वर्ब लेंगे। रूल नंबर 18, विद मोर देन वन प्रोनाउंस प्लूरल वर्ब विल बी यूज्ड। ही, यू एंड आई आवर फ्रेंड्स। अब इस सेंटेंस में तीन प्रोनाउंस हैं, ही, यू, आई, तो हम प्लूरल वर्ब यूज़ करेंगे। सेकंड सेंटेंस, आई, यू एंड ही हैव कमिटेड दिस क्राइम। अब ये एक रूल है कि जब तीन प्रोनाउंस आ जाएं तो फिर उसकी सीक्वेंस कौन सी रखनी चाहिए। अब अगर गुड वर्क हो तो फिर हम क्या करते हैं, थर्ड पर्सन पहले रखते हैं, उसके बाद सेकंड और फर्स्ट पर्सन लास्ट में। मगर जब कोई रॉन्ग वर्क हो, कोई मिस्टेक हो या कोई क्राइम हो या कोई इविल हो तो फिर हम क्या करते हैं, फर्स्ट पर्सन फर्स्ट में यूज़ करते हैं, सेकंड पर्सन लास्ट, सेकंड और जो थर्ड पर्सन है वो हम लास्ट में यूज़ करते हैं। रूल नंबर 19, सेंटेंस बिगनिंग विद हेयर देयर द वर्ड फॉलो द सब्जेक्ट इज़ यूज्ड। अब इस तरह जब हेयर हो तो फिर हमने सब्जेक्ट को देखना है, जैसे हेयर इज़ योर अखी, अखी सिंगुलर वर्ब है तो हम इज़ यूज़ करेंगे। हे आर योर खीज, यहाँ खीज प्लूरल है तो फिर हम आर प्लूरल वर्ब यूज़ करेंगे। देर आर मिस्टेक, देर आर मैनी मिस्टेक्स। रूल नंबर 20 एंड लास्ट रूल, यूज सिंगुलर वर्ब विद डिस्टेंस टाइम प्राइस अमाउंट यूज एज अ यूनिट। 3 miles इज टू फार टू वॉक, $10 इज हाई प्राइस टू पे, 5 years इज मैक्सिमम टू सर्वेयर। ऐसे वर्ड्स जो किसी डिस्टेंस टाइम प्राइस और अमाउंट को शो कर रहे हैं तो फिर हम सिंगुलर वर्ब यूज़ करेंगे। सो थैंक